नमस्कार दोस्तों, जागो युवा शक्ति यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सी खूबसूरत सी एक वीडियो लेके आया हूँ मोटिवेशन की। वो इस प्रकार से है, वो ध्यान से सुनना। उस चींटी को याद करना, उस चींटी को याद करना, वो बार बार गिरती है, बार बार चढ़ती है, बार बार गिरती है और बार बार चढ़ती है, और अंत में उसे मंजिल मिल ही जाती है। उस मंजिल को बड़ा गरूर है, उस मंजिल को बड़ा गरूर है, बड़ी अकड़ है, इसकी ऊंचाइयों की अकड़ तोड़नी है दोस्तों। इस मंजिल को बड़ा गरूर है, इस मंजिल को बड़ा गरूर है, बड़ी अकड़ है, इसी की ऊंचाइयों की अकड़ तोड़नी है दोस्तों। जब जब मंजिल ने हौसलों से कहा, जब जब मंजिल ने हौसलों से कहा तेरे बस की बात नहीं, तो हौसलों ने मंजिल की आंखों में आंखें डालकर कहा चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। हौसला रख तेरा वक्त भी आएगा, हौसला रख तेरा वक्त भी आएगा, खुशी भी मिलेगी और मंजिल से मिलने का मजा भी आएगा। सब्र रख तेरा कदर उस वक्त बताएगा। वक्त को थोड़ा वक्त दो, वक्त को थोड़ा वक्त दो, वक्त बदल देगा। हौसलों के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखना। हार जाओ जिंदगी में अगर, हार जाओ जिंदगी में अगर, जीतने की उम्मीद जिंदा रखना। जिन्होंने मेरा बुरा वक्त देख के ठुकरा दिया था, जिन्होंने मेरा बुरा वक्त देखकर ठुकरा दिया था, कसम खाता हूँ ऐसा वक्त लाऊंगा जिन्हें भी मिलना पड़ेगा मेरा वक्त लेके। जिन्होंने मुझे मेरा बुरा वक्त देख के ठुकरा दिया था, जिन्होंने मेरा बुरा वक्त देखकर ठुकरा दिया था, कसम खाता हूँ ऐसा वक्त लाऊंगा उन्हें भी मिलना पड़ेगा मेरा वक्त लेके। तो साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।